सो हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसा आप सब। तो फ्रेंड, अगर आपके कार के अंदर भी जो पावर विंडोज है, कोई भी हो सकता है, चारों पावर विंडो में से कोई भी हो सकता है, अगर उसके अंदर नॉइस आ रही है, आप जब पावर विंडो अप डाउन कर रहे हो या जब अप कर रहे हो या डाउन कर रहे हो, तो उस टाइम काफी खराब नॉइस आ रही है, लेकिन जो चूचा जो आवाज होती है वैसी अगर आ रही है, आपके कार में भी हो सकता है कुछ इस तरह से ही नॉइस आ रही हो अप डाउन करने में। तो इसका प्रॉपर सोल्यूशन बताऊंगा, इसको किस तरह से फिक्स करना है वो भी इस वीडियो के अंदर आपको मैं बताने वाला हूं। सो फ्रेंड, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट अमान। बिना टाइम वेस्ट करके आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड, अब मैं आपको बताता हूं कि ये जो नॉइस है उसे किस तरह से आपको फिक्स करना है। सो पावर विंडो की अगर नॉइस आपको रिमूव करना है ना, तो उसके लिए आपको लगेगा सिलिकॉन स्प्रे। अभी मैं ये एरोल का यूज़ कर रहा हूँ, तो आप ये भी परचेस कर सकते हो। और साथ साथ आपको लगेगा एक ईयरबड्स, जो आप नॉर्मल ईयरबड्स आप यूज़ करते हो वो आपको चाहिए, क्योंकि जो आपका पावर विंडो का चैनल होता है उसे क्लीन करना भी ज़रूरी है। इसके बीच में डस्ट डस्ट काफ़ी ज़्यादा रहती है, तो जो कि आपके नॉर्मल क्लॉथ से तो नहीं निकल पाएंगी, आपके हाथ से भी नहीं निकल पाएंगी। तो ईयरबड यहाँ काफ़ी अच्छा वर्क करता है, तो इसलिए मैंने यहाँ ईयरबड यूज़ करा हूँ। आपको भी ऐसे करना है, जो भी आपका चैनल है आपको पूरा क्लियर कर लेना है, पूरा क्लीन कर लेना है। तो देख सकते हो कितनी सारी डस्ट है। इसके बाद जो एरोल का सिलिकॉन स्प्रे है, या ऐसा मैं ये कोई भी स्पॉन्सर वीडियो नहीं है कि मैं एरोल का बोल रहा हूँ, कोई भी सिलिकॉन स्प्रे हो वो आपको ज़रूर उसकी पड़ेगी। तो जैसे कि मैं ये सिलिकॉन स्प्रे यूज़ कर रहा हूँ, जो भी पावर विंडो का चैनल्स है, जितना भी आपको सर्फेसेस दिख रही है, जितना आपने क्लीन किए हो ईयरबड से, वहाँ आपको सिलिकॉन स्प्रे अप्लाई कर देना है। अब सिलिकॉन स्प्रे करता क्या है, एक लेयर फॉर्म कर देता है। ये जो भी डस्ट है उसको भी रिमूव करता है, साथ साथ एक कह सकते हो स्मूथ लेयर भी फॉर्म कर देता है। जहाँ जहाँ आपका पावर विंडो जो है वो स्लाइड होता है, तो वो काफ़ी अच्छे से स्मूथ स्लाइड होगा। और जो भी नॉइसेस है, फ्रिक्शन की वजह से बेसिकली नॉइस आती है, तो वो भी रिमूव हो जाएंगी। तो जैसे कि सबसे पहले मैं स्प्रे कर लेता हूँ, आपको भी इसी तरह स्प्रे करना है। जितने भी पावर विंडो में नॉइस आ रही है उतने उसमें आपको क्लीन करके स्प्रे करना है। अब बात करता हूँ रिजल्ट की। जैसे कि मेरे उसमें पहले नॉइस आ रही थी, लेकिन जैसे मैंने अप्लाई करा तो मेरी जो कार की नॉइस है पावर विंडो की, वो रिमूव हो गई। अगर कोई भी ट्रैफिक का साउंड आता है, रोड का नॉइस आता है, तो उसको थोड़ा इग्नोर करना। पावर विंडो की नॉइस आप देख सकते हो बिल्कुल रिमूव हो चुकी है। अब ऐसे ही आपकी कार के अंदर भी हो सकता है पावर विंडो की नॉइस जो है वो रिमूव हो जाएंगी, चैनल से रिलेटेड अगर इशू होगा। लेकिन अगर आपकी कार के अंदर से नॉइस आ रही है, डोर के अंदर से, स्लाइडर भी रहता है उसके अंदर, या फिर मोटर की नॉइस भी होती है, तो उस केस में आपको मैकेनिक के पास जाना पड़ेगा, देन वही ये चीज़ को फिक्स कर सकते हैं। तो फ्रेंड, जैसे कि आपने देखा, मैंने आपको बता दिया कि नॉइस किस तरह से आपको रिमूव करना है। सिलिकॉन स्प्रे की आपको जरूरत पड़ेगी। अगर आपकी नॉइस, पहले तो ट्राई करो आपके जो बर्ड्स होते हैं, ईयरबड्स जो होते हैं, उससे आप ट्राई करो थोड़ा क्लीन करने का। थोड़ा वाटर भी यूज कर सकते हो उसे क्लीन करने का। जो चैनल्स है, जो पावर विंडो के चैनल होते हैं, उसको क्लीन करने की आप ट्राई करो। लेकिन बहुत से ये हम कह सकते हैं कि रेयर केसेस में ऐसा होता है कि वो क्लीन होने पर नॉइस चली जाती है, लेकिन मैक्सिमम केसेस में ऐसा होता है वो नॉइस ऑलरेडी रहती है, मतलब क्लीन करने के बाद भी रहती है। अगर ऐसा भी हो रहा है तो आप सिलिकॉन स्प्रे परचेस करो। जैसे कि मैंने लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं ऑलरेडी। इसके ऊपर एक दो वीडियो मैंने ऑलरेडी बना के रखा, उसकी भी लिंक आपको मिल जाएंगी, एक बार वो वीडियो भी चेकआउट कर लेना। तो सिलिकॉन स्प्रे आप परचेस कर सकते हो। सिलिकॉन स्प्रे का मेन यही पर्पस है कि वो जितनी भी नॉइसेस है, कह सकते हैं हम पावर विंडो की चैनल्स है, उससे काफी ज्यादा स्मूथ कर देता है और नॉइसेस को काफी ज्यादा रिड्यूस या खत्म कर देता है। तो ये सिलिकॉन स्प्रे का एप्लीकेशन है, और जो आपके पावर विंडो है वो डेफिनेटली न्यू जैसे स्मूथ हो जाएंगे। सो फ्रेंड, अगर आपके कोई भी डाउट होंगे तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं जल्द से जल्द आपको रिप्लाई देता हूं। सो फ्रेंड, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।